गाइस क्या आपके साथ भी ऐसा होता है जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन में अपना कीबोर्ड ऑन करते हैं एंड देन कोई सी भी बटन प्रेस करते हैं तो खट-खट की आवाज़ आती है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कोई सी भी बटन क्लिक किया तो यहाँ पे खट-खट की आवाज़ आती है। तो इसको ऑफ़ करने के लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में जाना है नॉर्मली एंड एडिशनल सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। इसके बाद गाइस लैंग्वेज एंड इनपुट वाले ऑप्शन पे जा कर के मैनेज कीबोर्ड का एक ऑप्शन दिखता है, वहाँ पे क्लिक करना है एंड देन गाइस सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे प्रेफ़रेंसेस का एक ऑप्शन मिलेगा एंड इसको आपको सबसे नीचे की तरफ चले जाना है एंड आपको यहाँ पे साउंड ऑन की प्रेस का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसको डिसेबल कर देना है। इसके बाद गाइस आपको यहाँ पे फिर से आ जाना है एंड चेक कर लेना है कि बज रहा है या फिर नहीं। एंड देख सकते हैं अब ये पूरी तरह से ऑफ हो चुका है।